Assalamualaikum and welcome back to a new adventure. So आज हम लोग एक एक्सपेडिशन पर निकले हैं towards Brahma Sakli peak and it's 2nd August 2024 and we are a team of 4 members. You can see. So शरणबल तक हमें लिफ्ट मिली, जो प्लेटफॉर्म जो लकड़ियाँ ढोने के काम आता है उसमें हम शरणबल तक आए और यहाँ से हमारा ट्रैक शुरू होता है। सुबह के बज रहे हैं 10 और मौसम काफ़ी खुशगवार है। सो या लुकिंग फॉरवर्ड फॉर अ ग्रेट डे। सो ये है कटारी पथरी, यहाँ पे कुछ डोके भी बनी हुई है, कोठे बने हुए हैं यहाँ पे। सो या इट्स नाइस, लेट्स गो। तो अभी बज रहे हैं 10:40 और हमने हल्का सा हॉल्ट लिया, थोड़ा सा पानी पिया। ये यहाँ पे एक स्ट्रीम है, ये रहे मकीन सर, मंजूर भाई और अनीस भाई। सो 11:20 बज रहे हैं और अभी हैं हम मोइजपाल में। यहाँ पे कोठे वगैरह आप देख सकते हैं और सब बढ़िया है, मज़ा आ रहा है। ट्रैक इज़ गोइंग नाइस और मेरे साथ है अनीस भाई। लुक एट द व्यू, सराउंडिंग व्यू कुछ ऐसा है। लेट्स मूव। तो अभी 12 बज रहे हैं और हमारे पीछे जो आप पत्थर देख रहे हैं इसको बोलते हैं मोइजपाल और यहाँ पर हम लोग चाय बना रहे हैं। कुछ ऐसे हम लोग चाय बना रहे हैं एंड ये है मोइजपाल और ये है कुछ नज़ारे। सो 12:40 हो रहे हैं, चाय पी के हम लोग निकल चुके थे मोइज पथरी से। अभी हम हैं लहन पथरी में एंड लेट मी शो यू फ्यू ग्लिम्पसेस ऑफ दिस प्लेस। इट्स वेरी ब्यूटीफुल मैन, बहुत खूबसूरत, ज़बरदस्त। दिस इज़ लहन पथरी, लहन पत्थर। ज़्यादा मैं आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं कर पाऊँगा क्योंकि चलना भी है, पीछे वेट मतलब हद से ज़्यादा वेट है। वी आर कैरिंग बहुत ज़्यादा सामान, सो देखना पड़ता है। तो इसीलिए मैं बीच में शॉर्ट अपडेट्स देता रहूँगा। बाकी आप व्लॉग में बने रहें, एंड तक व्लॉग को ज़रूर देखिएगा। लेट्स गो। This was the toughest part. We have to climb this and it's steep, very steep, so it's a hard task for us. Whew. Let's go. तो अभी बज रहे हैं 3:15 और हम कुछ ऐसी जगह पे हैं, वो है बन छरनबल और ये है हर छरनबल, ये है कदलाबल और ये है ब्रह्म सकली पीक्स और यहाँ पे कहीं पे है डोटसर। सो या बढ़िया। यहाँ पे हमने थोड़ा सा हॉल्ट लिया अभी। So this is the massif of the Brahma Sakli peaks, starting from here. 1, 2, 3, 4. Wow, it's beautiful. That sun setting over there from the west. It's nice. So it's 5 in the evening and we have reached Dotsar Lake. Here you can see. ये है डोटसर लेक,
स्टार्टिंग फ्रॉम देयर, बट अभी इसका पानी बहुत कम है, बहुत ही ज़्यादा कम है इसका पानी अभी. एंड इट्स ब्यूटीफुल, यू कैन सी दिस मैसिव ऑफ ब्रह्म सकली. खूबसूरत. वी आर गोइंग टू रेस्ट देयर, हैव समथिंग टू ईट, एंड फिर हमें यहाँ से जाना है. एंड उसके बाद मैं अपडेट देता रहूँगा इंशाल्लाह. तो अभी एग्जैक्ट 5 बजे हम लोग चाय पी रहे हैं जस्ट ब्रह्म सकली मैसिव के नीचे बेस, ये डोंट सर के बगल में. दिस इज़ डोंट सर. वाह ब्यूटीफुल. अच्छा ठीक तो उस दिन फिर मत ना. तो अभी बज रहे हैं एग्जैक्ट 6 और हमें एक ब्यूटीफुल सा व्यू मिल रहा है ब्रह्म सकली पीक्स का, मैसिव का. इट्स बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल. लुक एट दिस. सनसेट हो रहा है पीक्स पे एंड आप लोग देख सकते हैं कितना खूबसूरत मंजर है. वी आर गोइंग टू टेक सम अमेजिंग शॉट्स हियर. एंड दिस इज डोटसर लेक. दिस इज द सनसेट. ब्यूटीफुल. So it's 7:30 and we are somewhere at the base of Brahma Sakli. We have set up our camp and now we'll make some food, have dinner, and we'll take some rest because we have to wake up early in the morning tomorrow, maybe 4 or 5 o'clock. And it's very cool here, but yeah, everything is good, nice. एक ख़तरनाक सा रॉक पैच हमें क्रॉस करके यहाँ पे आना पड़ा, जो कि हमने अंधेरे में क्रॉस किया, बट इट वाज वर्थ. बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस था. एंड सो या दैट्स इट फॉर नाउ. लेट्स गो. बात है सो ठीक है. Yeah. रड बात ही तो रुपये रड. So after having dinner, we are having this kava with special ingredients in it. You can see it's delicious. तो 10 बज रहे हैं, हमने खाना वाना खा लिया है. डिनर हमारा बहुत ही बढ़िया था अल्हम्दुलिल्लाह. और अभी हम लोग सोएंगे क्योंकि हमें सुबह कल जल्दी उठना है, समिट पुश के लिए जाना है. तो अभी हम लोग डायरेक्ट सो जाते हैं. इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं. आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, मतलब कल सुबह. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़. अस्सलामु अलैकुम.